घर में गणेश जी की स्थापना कर पूरा परिवार आरती कर रहा है। 2 साल की मासूम भी जय गणेश देवा और कर्पूर गौरम कर भगवान की प्रार्थना कर रही है और जोर जोर से जयकारे लगा रही है। भवानी सहितं नमामि मंदार माला तुलदार काले कपाल माला शिवशंकराय। ये वीडियो योगिता नाम की उस बेटी का है जो जहरीले कफ सिरप पीने से अब इस दुनिया को अलविदा कह चुकी है। योगिता अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उसका ये मार्मिक वीडियो अब जमकर वायरल हो रहा है, जो उसकी मौत